شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. آج کی تراویح کی نماز میں سورہ نساء کی آیتیں پڑھیں گے. نساء کا مطلب ہوتا ہے عورتیں. اس سورت کے اندر کون سی عورتیں نکاح کے لیے حرام ہیں ان کا بیان کیا. پاک کمائی کھاؤ حرام سے بچو اس کی تعلیم دی گئی. یہودیوں کے بعد شرارتوں کا ذکر کیا گیا. طلاق کب دینا کیسا دینا طلاق سے پہلے کیا کرنا وہ بتایا گیا. کئی نکاح کرنا جائز ہے کئی بیوی رکھنا جائز ہے لیکن ساری شادی کر کے سب بیویوں میں حساب کرنا بڑا مشکل کام ہے. ایسے نہیں ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے شادی کرو اگر انصاف نہیں کر سکتے ہو تو. پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کہ صاحب اگر طلاق ہے ضروری طلاق ہو جائے اللہ تعالیٰ سب کا انتظام کرے گا. اخلاقی تعلیمات دی گئی پڑوسیوں کے ساتھ والدین کے ساتھ محتاجوں کے ساتھ یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا یہ ساری باتیں بھی بتائی گئی. اخلاقی تعلیمات بہت جنگ کے واقعات بھی ذکر کیے گئے. جنگ میں جائیں لڑائی میں جائیں جہاد میں جائیں تو ہتھیار کیا کریں کیسے رکھیں یہ سب بھی بتایا گیا. کسی مومن کا قتل ہرگز جائز نہیں کسی کافر کا بھی قتل جائز نہیں. جو کسی کو قتل کرے گا اس کی سزا کیا ہے اس کا ذکر کیا گیا. سفر کی حالت میں نماز کا بھی ذکر کیا گیا کہ نماز سفر کی حالت میں کتنے رکعت پڑھنا چاہیے. ظہر ہے عصر ہے عشاء ہے ان کا ذکر کیا گیا. پھر یتیم بچیوں سے شادی کرنے کی اگر خواہش ہے تو ان کا حق ادا کرو ورنہ پھر تمہارے لیے ان کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں. یتیم بچے ہیں مار کم دیے نہیں دیے ایسے نہیں کرنا چاہیے. ساری باتیں بتائی گئی یہودیوں کے تعلق سے بہت ساری باتیں بتائی گئی ہیں. قرآن مجید میں کئی قوموں کا ذکر ہے اس میں سے فرعون کی قوم تھی اسی طرح یہودیوں کی بھی قوم عیسائیوں کی قوم منافقوں کی قوم بہت ساری جگہوں کا ذکر ہے بہت ساری قوموں کا ذکر ہے. پرسوں ایک لڑکے نے مجھ سے پوچھا کہ یہودی کون ہے مسلمان ہے کیا وہ لوگ معلوم نہیں. ظاہر بات ہے بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں آئے یہودی کا مطلب سمجھ رہا ہوں کہ مسلمانوں میں یہ گروپ ہے. اس لیے کچھ باتیں یہودیوں کے تعلق سے بیان کرنا چاہتے ہیں. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو دو بچے دیے ایک اسماعیل علیہ السلام ایک اسحاق علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام کو جو بیٹے پیدا ہوئے ان کا نام تھا یعقوب. ان کے ساتھ ایک اور بچے بھی پیدا ہوئے جن کے لیے کہتے ہیں قبیس ان کا نام تھا اس سے ہم کو اس سے کوئی مطلب نہیں. پھر یعقوب علیہ السلام کے بیٹے پیدا ہوئے بارہ بیٹے یوسف یعقوب علیہ السلام تھے. ان میں سے ایک بیٹے کا نام تھا یہودا یہودا یا یہودا. ان سے جو نسل پھیلی انہیں کو یہودی کہا.
यहूदी को कुरान मजीद में बनी इसराइल भी कहते हैं, या बनी इसराइल गुरु नियामत ये लगे नाम तो अलैकुम कहे जगह जिक्र आए बनू इसराइल का। बनू इसराइल का क्या मतलब है? इसराइल की औलाद। इसराइल कौन? याकूब अलैहिस्सलाम का लकब इसराइल, लकब होता है नाम होता है याकूब नाम, और इसराइल उनका टाइटल। वो उसका माना भी लोग बताते हैं अल्लाह का बंदा इब्रानी जबान। तो याकूब अलैहिस्सलाम उनके बेटे कई एक थे, उसमें से बेटे का नाम था यहूदा, उसमें से यहूदी कहते हैं। एक हो तो अरबी में यहूदी कहते हैं, एक से ज्यादा जमा ज्यादा हो तो उनको यहूद कहते हैं। ये के बगैर वो उन्हीं के यहूदी। तो मालूम ये हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम के औलाद से यहूदियों का सिलसिला शुरू हुआ। दुनिया की सबसे बदतरीन कौम यहूदी। कुरान पढ़ते हैं, उनकी शरारतों को पढ़ते हैं, किस कदर ताज्जुब होता है कि अल्लाह ताला ने इस कौम को दुनिया में मोहलत देकर अब तक भी रखा है। इतनी शरारत, ये तो दुनिया भर में फसाद मचाते, नबियों के साथ गुस्ताखी करते, कई नबियों को कत्ल भी कर दिए, ये ख्वाहिश पूरी करते हैं, नहीं करते क्या कतल करो, इतनी गंदा हो, सारे लोगों के साथ बदअखलाकी, सारे लोगों को गुलाम बनाना चाहते हैं, सारे लोगों से अपने आप को ऊंचा रखना चाहते हैं, ये शरारती हुई। दूसरी शरारत नबियों के साथ बेअदबी, गुस्ताखी, उनको तकलीफ देना, ये भी करते थे, और उससे बढ़कर कत्ल कर दिया। ये भी इन्हें दो दो नबियों को कत्ल कर दिया। तब भी हम दाम को छोड़ कर रखा देखो, तब भी दुनिया में लोग हैं। उससे बढ़कर शरारत क्या? अल्लाह के साथ दूसरा, अल्लाह के साथ बेअदबी। कितना उनका शरों का सारे दुनिया के अंदर, फिर भी अल्लाह ताला ने उनको रखा है। इसीलिए अल्लाह के नामों में से एक नाम है हलीम, हलीम, हलीम अल-गफूरा, हलीम, उसी को कहते हैं। उसका माना है बुंदुबार। कितना भी कुछ हो बर्दाश्त कर, अल्लाह ने दुनिया में इंसान को बसाया है अमल करने के लिए, बदला देगा कयामत में अच्छा बुरा। दुनिया में सबको बदला अल्लाह नहीं देता, अगर चाहे कुछ लोगों को बदला दिया। इनकी इतनी शरारतें थी कि अल्लाह ने इनको बंदर बनाया। बस्ती का अंदर थे, बहुत बड़ा इलाका था, बंद कर देते थे दरवाजा शाम में, सवेरे उठे तो ये दूसरे को देखते सब बंदर है, तुम्हारा चारा बंदर खाए, तेरा भी तो बंदर खाए, पूरी बस्ती बंदर की बन गई। उसी में तीन दिन सड़ते रहे, नहीं निकल सके, नहीं निकलना चाहते थे, फिर उसका अजाब आया मरे। हाँ, ऐसे भी मालूम होता कि अल्लाह तारा ने उनमें से कुछ लोगों को खिंजीर बनाया, सुपर बनाया, या तो अकल में सुपर बन गए, या तो सुपर ही थे, वो लोग भी बन गए। जिनको भी अल्लाह तारा ने दुनिया में सजा दी, ऐसी बड़ी सजा, जिंदा नहीं रहते, दो दिन तीन दिन में मर जाते। जैसे आग के पाँव थी, समुद्र के पाँव थी, और ये लोग यहूदी थे, इतने गंदा लोग, अल्लाह सबको बर्दाश्त करता है। हमको भी अल्लाह ने यही कहा सब्र करो, हर मुसीबत में हर परेशानी में सब्र करना चाहिए। हमारे नबी फरमाते हैं सब्र से बढ़कर
किसी मुसलमान को अल्लाह का बड़ा हथियार नहीं। सबसे बड़ा हथियार जो अल्लाह ने दिया है मुसलमान को सब्र। कुछ भी हो जाए सब्र करो, अल्लाह की सिफत भी है। जिसको अल्लाह ने पैदा किया वही अल्लाह के खिलाफ करता है, फिर अल्लाह को दुनिया छोड़ कर रखा है। वक्त आएगा तो अल्लाह ताला चाहे तो सजा देगा, फिर हमको सजा दिया। और भी कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने सजा दी, तो यहूदी कौम ये लोग अल्लाह को मानते, क़यामत को मानते, तकदीर को मानते, फरिश्तों को मानते, आखिरत को मानते। जो हमारा ईमान है उनका भी उन चीज़ों पर ईमान है। आखिरत है, फरिश्ते हैं, अल्लाह है, पैगंबर है, सबको मानते। लेकिन कहाँ तक मानते हैं? ईसा अलैहिस्सलाम तक सब नबियों को मानते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं मानते। मैंने कहा ना कि नबियों को भी बहुत गाली देते थे। ईसा अलैहिस्सलाम को कहते थे नऊज़ु बिल्लाह हरामज़ादा, उनको कहते थे जिना के औलाद, उसी को उर्दू में हरामज़ादा बोलते। इतना की फिर भी अल्लाह को रखा देखो, इतने बड़े नबी को, इतनी उनके माँ को भी और उनको भी बहुत गाली देते। बाकी शरारतों का तो जिक्र मैंने किया, कुरान में उनकी शरारतों का बहुत जिक्र है। क्या क्या शरारत करते थे, हमको शरारत देखना चाहिए कि ऐसा ना हो कि हम लोग भी वैसा करें। हाँ, जैसे यहूदियों ने नबी को सताया, परेशान किया। अब मुसलमान अगर अपने उलमा को, नेक लोगों को परेशान करें तो कहेंगे यहूदी की सिफत इसके अंदर भी है। तो यहूदी का मतलब आपको समझ में आ गया ना, यानी ईसा अलैहिस्सलाम से पहले, याकूब अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक बहुत सारे अंबिया आए। जिस कौम में आए उस कौम को यहूदी कहते हैं, उस कौम को बनु इसराइल कहते हैं। जब बनु इसराइल बोलते हैं तो यहूदी ईसाई दोनों आ जाते हैं उसमें आमतौर पर, वरना तो ज्यादातर यहूदी। कुरान में उनके बहुत सारे शरारतों का जिक्र किया। बहुत शरारतें ऐसी यहूदियों ने कोशिश किया मुसलमानों को इस्लाम से फेर देना, मुसलमानों को गुमराह कर देना। हालांकि उनको मालूम है इनका दीन सच्चा है, उनकी किताब में लिखा है, सब जानते हुए भी मुसलमानों को खत्म कर देना चाहते हैं। क्या बोलता अल्लाह ताला, ये यहूदी ऐसे ही करेंगे, तुम क्या करना, फाफो माफ करो, वस्पा हो दरगुजर करो। हाँ, अल्लाह जब चाहेगा उसका मामला ठीक करेगा, अल्लाह को हर चीज पर कुदरत है। तो यहूदियों की एक शरारत यह है, यहूदी के सिवा दुनिया में कोई नहीं रहा, खासकर मुसलमान भी नहीं। पहले तो ईसाई भी नहीं रहना, उनके लिए कोशिशें बहुत की, बहुत लड़ाई भी ईसाइयों की यहूदियों की। जब इस्लाम आ गया तो उनकी लड़ाई यहाँ फिर गई मुसलमान की तरफ। दुनिया के सबसे मालदार कौम, सबसे होशियार कौम, सबसे शरीर कौम, एक शरारत उनकी कि मुसलमान नहीं रहा। आज पूरी दुनिया में उनकी कोशिश है कि मुसलमान नहीं रहा। इतने बिगड़े हुए मुसलमान रहना कोई उनको सुन भी नहीं सकता। जिसको बोलते हैं टेररिस्ट के लिए, वो सब उनको बना के छोड़ देते, फिल्म देखते रहे, टीवी देखते रहे, नमाज को ना जाए, अजान ना दे, रसूल की बात ना माने, हज को ना जाए, पूरी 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 चीजें इनकी कोशिश। एक शरारत कुरान मजीद में इनकी जिक्र की। दूसरी शरारत क्या है, ये कहते थे जन्नत को जाने के लिए
यहूदी रहे तो जन्नत हो जाएगा, नहीं तो जन्नत वही जा सकते। तुम कितने ही नेक अमल करो, इतना ही अच्छा अमल कर लो, वकालो लगे तुम्हारा जन्नत इल्ला मन काना होगा। यहूदी कहते हैं जन्नत के लिए, जन्नत यहूदी के वास्ते अल्लाह बनाए, दूसरे किसी के वास्ते नहीं। जन्नत तो जाते क्या यहूदी बना, जब तुम जन्नत हो जाएगी। ये उनकी शरारत का जिक्र अल्लाह ताला ने कहा। अल्लाह ने कहा कि जो भी अल्लाह के मातहत हो जाएगा, अल्लाह की फरमा बरदारी करेगा, वो जन्नत हो जाएगा। तीसरी शरारत भी जिक्र करता कुरान मजीद, यहूदी तुमको बिगाड़ेंगे, सब कुछ करेंगे, फिर भी उनको तसल्ली नहीं होगी। तुम पूरी तरह यहूदियों की बातों को मानोगे तो उनको तसल्ली होगी, हम बिगड़ गए वो तसल्ली उनको नहीं होती। हम यहूदियों की बातों को मानो, उनके गुलाम बन के रहना, तौरात की बातों पर अमल करना, एक शरारत उनकी थी। वलन तरदान कर यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लत, इतना होता लाइव होता, ये अल्लाह ने सिखा। यहूदियों की एक चाल ये भी, हमारे नबियों को ज्यादा वासीता पड़ा यहूदियों से। मक्के में ये तो कोई यहूदी रहते होंगे, मदीने में यहूदी थे, बहुत बहुत यहूदी थे मदीने। बाहर से आए यमन से आकर मदीने वालों पर हुकूमत करते थे। तीन कबीले आए, इनका सबसे पहले मैंने जिक्र किया क्यों आए हैं, उनको मालूम था आखिरी नबी आने वाले हैं। यहूदियों की किताब में जो है लिखा हुआ है आखिरी नबी आने वाले हैं, वो कहाँ आएंगे क्या आएंगे वो भी तफसील थी। तो तीन कबीले निकले यमन से, इधर उधर पूरी फसलों को जाकर तलाश करते, यहाँ सकते क्या नबी, यहाँ सकते क्या, मदीने को आए ये तीनों यहूदी कबीले। आकर किताब पढ़ते मदीने को देखते, किताब पढ़ते मदीने, यही बस्ती आखिरी नबी आने की, यही आएंगे। दूसरे लोग ईमान ना लाने से पहले हम लोग पहले ईमान लाए, और इस नबी को रखकर सारे लोगों को कुचल देते, सारे लोगों को मार दे, रह गए मदीने में। यहां तक के अल्लाह के रसूल पैदा हुए, नबी बनाए गए, मदीने को आए। अब यहूदियों ने कहा कि साहब ये हमारे खानदान का तो नहीं, हमारे खानदान इसहाक अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे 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 होते तो मानते, ये तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के, इनको कैसे माने, इनकार करते। हालांकि एक चीज देखते थे, नबी आते देखते बात करते सब करते, कभी कभी आकर अल्लाह के रसूल से सवाल करते, जन्नत में पहले बेचा क्या होंगे, अल्लाह के रसूल जवाब देते, जो बैल है उसकी कलेजी खिलाएंगे, ईमान नहीं डरते, ऐसे कई सवाल करते, नबी फौरन जवाब देते अल्लाह की तरफ से, फिर भी ईमान नहीं डरते, कोशिश करते नबी को कतल कर दे, कतल की कोशिश किए, एक से दो मरतबे कोशिश किए किसी तरह इनको कतल कर दे। हमारी कौम के नहीं ना, क्यों दिन की शरारत है, फिर भी अल्लाह ताला उनको बाकी रखा। तो फरमाते अल्लाह ताला इनकी शरारत ये है, कभी आओ फैसला करते हैं शरीयत के मुताबिक, नहीं मानते कार्य नहीं, हमको तुम्हारा फैसला नहीं चाहिए, हम लोग अपना फैसला करेंगे। अब कोई जरूरी नहीं अल्लाह के रसूल के लिए यहूदियों का फैसला करना, वो अपनी किताब के मुताबिक मदीने में रहते थे, लेकिन हर बात इस्लाम की मानना, इस्लामी हुकूमत की बात मानना जरूरी नहीं था उनके। लेकिन बहरहाल जब भी कोई फैसला बुलाते हैं काम नहीं आते, हम फैसले को नहीं माने। एक शरारत ये भी थी कि साहब यहूदी गड़बड़ कर देते,
क्या गड़बड़ कर देते हैं, बोलते हमारी किताब में है आखिरी नबी, लेकिन ये नहीं, आपको छुपाते, उसमें से कुछ सही बताकर कुछ गलत बताते, उसका माना मतलब गलत बताते। कितनी शरारतें देखिए, और शरारत किया थे मदीने में, देखकर कुछ भी चलता नहीं इनका, यहूदियों का कुछ भी नहीं चलता, पूरे मदीने के लोग मुसलमान हो गए जो असली बाशिंदे थे, ये तो बाहर के लोग ना आखिर में बैठकर ये प्लानिंग करते हैं, ये काम करें क्या, हम लोग को जाकर मोहम्मद से मिलकर मुसलमान हो जाए, उसके बाद शाम को बोलेंगे पूरे लोगों से बोलेंगे भाई हम देखना चाहते थे मोहम्मद क्या कौन है, उनकी तालीम क्या है, सब गलत, इसलिए हम लोग निकल गए इस्लाम से, ये चाहिए भी थी। और आज भी बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, इस्लाम में दाखिल होकर इस्लाम से निकल के इस्लाम के खिलाफ बोलते हैं, यहूदियों की चाहिए, सुबह में मुसलमान हो जाओ शाम में बोलो पूरा देख लिया हमने उनका, ये भी ठीक नहीं, सब गलत, ये यहूदियों की चाल ऐसे भी थी। यहूदी इंतहाई कंजूस और बखील है, कभी किसी मुसलमान ने उनके पास अमानत रखी या मुसलमान से कर्ज लिए नहीं देते, कुछ यहूदी है देते, उनका जिक्र बाद में आएगा, चोर का पैसा भी लेकर यहूदियों को यहूदी मुसलमान को वापस नहीं करते, वापस करो है ये पैसा हमारा तुम्हारा थोड़ी है, तुम्हारे पास जो भी है वो हमारा पैसा है, झूठ बोलते ऐसा भी करते थे यहूदी। आपके अलावा दुनिया में जितने लोग हैं सबको कहते हमारे सब गुलाम है, दुनिया में अब यहूदी कितने परसेंट हो गए, 3-4% हो गए, उसी तरह ब्राह्मण में 3-4% हो गए, ये दोनों को मैं जैसा कि मैंने कल परसों कहा सारी दुनिया तो रुको मत करती, सबके बहुत सारी चीज आखिर में मिलते, जब से हिंदुस्तान आजाद हुआ कोई भी यहाँ का प्राइम मिनिस्टर सिर्फ इसराइल को नहीं गया, फलस्तीन को गया, इसराइल को गया, सिर्फ ये मुल्क को नहीं गया, आपका वजीर आजम सिर्फ इसराइल को जाके आते फिर उसके बाद फलस्तीन को गया, तो फिर क्या बोले यहूदी और औरतें वहां बुढ़ी बहुत सारी, 70 साल से हम लोग आपका इंतजार कर रहे हैं कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर हमारे मुल्क में आएगा, आज आप आए, दोनों ये हालांकि ब्राह्मण नहीं है फिर भी इंतजार था, इसलिए कि दोनों का नजरिया ये मुसलमानों को खत्म करें, चाहे ये हो चाहे वो यहूदी हो या एक यहाँ के लोग हो यहाँ के ब्राह्मण, उनका भी नजरिया क्या है यहूदियों को मुसलमानों को खत्म करें। क्या क्या कोशिश होती है अखबार पढ़ने वाले हम लोग जानते होंगे, कभी कभी पढ़ते थोड़ा कोई फैसला करने गए तो पढ़ते पढ़ते जरा दूसरा भी मिलाकर पढ़ देते, उसे कुरान में हम पढ़ते हैं तो क्या मिला सकते हैं ना, लेकिन ये लोग पढ़ते पढ़ते बोलते हैं ये भी है भी अल्लाह, बोले अरे बता नहीं सकते वो, लेकिन बढ़ा के पढ़ते हैं उनके अपने काम के लिए, रिश्वत के लिए, पैसे के लिए, उसका भी वाकया हमने जिक्र किया है इससे पहले, ये केवल ये लड़का लड़की जिना कर लिए, उसके बाद बोले कितना जिना होता कितना जिना होता, ये नए नबी आए ना इनके पास क्या थे भी इसका ट्रीटमेंट ले किया जाकर पूछे क्या करना चाहिएगा उनको, तो अल्लाह के रसूल के पास आए आकर पूछे भाई सरा एक लड़का लड़की जिना कर दिए क्या करना, अल्लाह के रसूल बोले भाई तुम्हारी किताब में क्या है,
हमारी किताब में लिखा है जिना करे तो उसका चेहरा काला करके गधे पर बैठा के घुमाना। काला तारा लाओ देखो पढ़ो। उस वक्त यहूदियों के सबसे बड़े जो आलिम थे मुसलमान हो गए थे अब्दुल्लाह बिन सलाम। वो पढ़ते पढ़ते ऐसा पढ़ता और तो जिना करे उसका चेहरा काला करो ऐसा नीचे नीचे पढ़ता। अब्दुल्लाह बिन सलाम बोले अल्लाह के रसूल को बोले सीधा पढ़ो सत्तर नीचे निकाल नहीं पढ़ना वो तुम्हारा है वो। ऐसा करते थे। हम तो कुरान ऐसा नहीं कर सकते ना। हाँ कुरान का माना बदलने वाले बहुत सारे हैं मुसलमान अपने मकसद के लिए कुरान का माना बदल देते हैं। जैसे कुछ मुसलमान है सूद खाते सूद देते सूद देते उनसे कहते कि हराम है ये सब करना खाली खाली इंटरेस्ट लेना हराम है। वैसा अल्लाह ताला ने कहा फिर आल इमरान के अंदर डबल सूद न लो कहते डबल नहीं लेना हमें तो डबल नहीं है थोड़ा ले। हालांकि उसके बाद अल्लाह ताला ने सूद को क़यामत तक के लिए हराम करार दे दिया सूरह बकरा में अपने मकसद के लिए बदल दे। जो भी मुसलमान होते हैं मदीने में उनको जाकर परेशान करते ही होती क्यों मुसलमान हुए क्या अच्छा है क्या उसमें जो है तुमको पसंद आ गया क्या हमारा मजहब अच्छा नहीं है हमारा दीन अच्छा नहीं है। मुसलमानों को जाकर परेशान नहीं करते बिल्कुल आज देखिए कोई लड़का कोई लड़की मुसलमान हो जाए छोड़ते क्या सीएम में नहीं छोड़ते कितना करते जान से मारने की कोशिश करते। ऐसा मैंगलोर वगैरह का हुआ और बहुत मशहूर मुकदमा वो आदिया नामी लड़की क्या हिम्मत वाली लड़की थी सलमान से शादी हुई सुप्रीम कोर्ट तक भी गए वो लोग जीती किसी को मुसलमान कोई भी मुसलमान होता तो उसको कत्ल कर देते केरला में उसे कत्ल की जा रहे वाता था दुबई को वो भी सब हो गए थे एयरपोर्ट में जाने की तैयारी है कत्ल कर दी। मुसलमान अगर मालूम हो गया खुला आदमी मुसलमान हो गया छोड़ते नहीं कत्ल कर देते यहूदी में इसे करते थे मुसलमान हुए तो उनको पीछे पड़ते थे कितना दोनों में मुनासिब है। यहूदियों को अल्लाह ने दुनिया में एक सजा दी उनका जिक्र बाद में करें लेकिन नबियों को कत्ल करते थे इसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में किया। यहूदियों का तरीका ये भी था क्या आप ये गलत बात रही मुसलमानों को कंडम करना मुसलमानों को गुमराह बताना। अरे हम कोई दूसरा घर कोई बच्चे यहूदी पक्के दुश्मन हमारे इसमें कोई शक नहीं। कोई अगर पूछे भाई यहूदी बेहतर है कि नहीं ये हिंदू बेहतर है हम तो कहेंगे यहूदी बेहतर है इसलिए अल्लाह की किताब है मेरे पास। यहूदियों का क्या तरीका था मक्के वाले मुशरिक बुद्ध की पूजा करने वाले मक्के वाले जाकर पूछते भाई हमारा दीन अच्छा है मोहम्मद का दीन अच्छा है बताओ अच्छा तुम्हारा दीन अच्छा है भाई। देखो कुरान उनको मिला और इनको मालूम भी है कि अल्लाह की किताब है लेकिन काफिरों को सपोर्ट कर भाई तुम अच्छे हो उनका दीन बहुत खराब हालांकि वो बार अल्लाह की बहुत सारे अल्लाह को नहीं मानते एक तरह से अल्लाह के साथ शरीक कराते फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करते क्या क्या करते फिर भी करते क्या काफिर क्यों मेरे नबी जी की मताबुत जो लोग बुत परस्त थे उनकी तारीफ करते होते ये भी उनकी शरारत थी। ये शरारत ये थी मूसा अलैहि सलाम से कहते अल्लाह को भुला देख रहे तो ईमान लाए हरीन अल्लाह चाह बिजली आई सब मरे लेकिन देखो बताओ अल्लाह तब हम अल्लाह को मानेंगे कितनी बड़ी शरारत थी। देखो ये सब नबी को मानने वाले यहूदी अल्लाह को बताओ
अल्लाह को किसी ने देखा नहीं, न जिब्रील अलैहिस्सलाम ने देखा, न किसी नबी ने देखा, कोई नहीं देखा। मूसा अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश हुई अल्लाह का दीदार कर ले, अल्लाह दीदार कर दे, नहीं कर सकते, ताकत नहीं है, नहीं अल्लाह मुझे देखना चाहता हूँ, पता मुझे। अच्छा, पहाड़ पर ये किरण गिराते हैं, देखो क्या होता है, देखते हैं मूसा अलैहिस्सलाम, ये किरण आई पूरा पहाड़ भूसा हो गया, मूसा अलैहिस्सलाम की रोशनी गिर गई, आने लगा, मैं तौबा क्या फिर ऐसा सवाल नहीं करूँगा। क़यामत में हमको अल्लाह ताला इतनी ताकत देगा हम अल्लाह को दे सकते, दुनिया का कोई भी हमारे नबी भी वहां जाकर मेराज में अल्लाह को नहीं देगा। ये कहते बुलाओ अल्लाह को, बुलाओ अल्लाह से बात कराओ, अल्लाह को देगा तो ईमान लाएंगे। एक शरारत भी थी ईसा अलैहिस्सलाम को फखर से बताओ, उनको कतल किया, सूली पर चढ़ाए, ऐसे लेके साहब आराम ज्यादा नाउजुबिल्ला बोलते थे ईसा अलैहिस्सलाम, और उनकी माँ को मरियम अलैहिस्सलाम को बोलते थे जिना करी, और ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया, हम लोग सूली चढ़ा, नबी को कत्ल करके कत्ल तो नहीं हुए, अलबत्त ज़करिया अलैहिस्सलाम यहया अलैहिस्सलाम को कत्ल किए। इतना फखर देखो, तौबा ना करना चाहिए, नबी को कत्ल किए, ये भी उनकी एक शरारत थी। और कहते थे सूर खाते थे यहूदी, पूरी दुनिया के अंदर सूर का सिस्टम ईजाद करने वाले यहूदी, ये तो आपका है बैंक वगैरह का, उस जमाने में अल्लाह के रसूल के जमाने में उससे पहले रिश्वत लेकर फैसला करते, क्या फैसला चाहिए आपको, हराम को हलाल, हलाल को हराम करना, पैसे के ऊपर रिश्वत है, रिश्वत लेना बहुत बड़ा गुनाह इस्लाम के अंदर, रिश्वत लेना भी देना भी। हदीस माया अर्राशी वल मुर्दशी किला हुआ फिरना, रिश्वत लेने वाला भी रिश्वत देने वाला भी जहन्नम को जाएगा। बहुत सारे लोग कहेंगे रिश्वत के बगैर एक काम नहीं होता, एक पेपर हटता नहीं, हर जगह रिश्वत है, खासकर गवर्नमेंट इज देर, हर जगह रिश्वत, क्या करें, जन्नत को जाएंगे क्या। उलमा ने आज से बहुत पहले लिखा आपका हक है, नहीं देते हैं रिश्वत के बगैर, आप रिश्वत दिए तो अल्लाह माफ करेगा, थोड़ी देर के लिए ऐसे समझ लिए, आपको चाहिए बिजली का कनेक्शन आपके घर के लिए, क्या फार्म भरते दस्तावेज करके डिपॉजिट भर दिए तो बिजली का कनेक्शन आता क्या, कल आता आप ही आते शाम को आते, करते करते महीना भी गुजर जाएगा, आएगा क्यों नहीं आए, क्या भी दिए नहीं ना, उस पेपर के साथ और कुछ देना 10,000 5,000 दे तो सब कनेक्शन आता, अब आपका हक है नहीं देते, उसकी वजह से आप रिश्वत देते, अल्लाह हो सकता माफ करे, लेकिन दूसरे कामों के लिए रिश्वत देना वो पक्का हराम है, पेपर गलत है और माल गलत है, उसको पास कराना है, ये रिश्वत पास कर दी, ये हराम हो गया ना, किसी की जमीन है उनके कब्जा करके बैठ गए और जाके रिश्वत देकर अपने नाम से पट्टा करा लिए, हराम है ना। यहूदियों की तरफ से दो चीजें आई दुनिया में, एक तो सूद और दूसरा रिश्वत, ये यहूदियों का खास काम था, उनके मुतल्लिक में अल्लाह ताला ने कहा सूद खाने वाले और झूठी बात सुनने वाले और झूठ को फैलाने वाले दुनिया में, जैसा कहा झूठ को दुनिया में फैलाया जा रहा है, और खासकर हमारी हुकूमत इंडिया की हुकूमत कितनी क्या क्या थी सब डाल डाल के करते, इतनी तारीफ किए गुलाम मोहम्मद के वजीर आजम ने, इंडिया के वजीर आजम को दुनिया का बेस्ट प्राइम मिनिस्टर कहा कुछ भी नहीं, तो जाके देखते हैं तो मालूम फेक न्यूज
फेक न्यूज, पूरी दुनिया फेक न्यूज पर चल रही है इंडिया के, शर्म भी नहीं आती बोलते हुए, ऐसे कैसे लोग हैं जो लाभ उठाते। ये यहूदियों का तरीका था झूठ को फैलाने, यहूदी अल्लाह को कहते थे बड़ा कमजोर सल्लाह, हमको क्या देता कुछ भी देता नहीं, ऐसे बोलते थे। अल्लाह ने कहा तुम्हारे हाथ बंद है, तुम पर अल्लाह की लानत हो, ये काफी, फिर भी अल्लाह ने उनको सजा दी थी। ये बोले ना अल्लाह का हाथ कमजोर से अल्लाह पर, उनके ऊपर अजाब आता, बिजली गिरती, वहां भी अल्लाह ने उनको बाकी रखा है। हमारे एक आदमी कहते थे यहूदियों को अल्लाह क्यों तक बाकी रखा है, क्यों सजा नहीं दिया, वो कहते हैं मुसलमानों को मारने के वास्ते यहूदियों को रखा है, मुसलमान तबाह बर्बाद होंगे यहूदियों की वजह से, उसके वास्ते अल्लाह यहूदियों को रखा, ये संभलेंगे नहीं, सुधरेंगे नहीं, और अल्लाह के रसूल ने दुआ करती है अल्लाह मेरी उम्मत को तबाह बर्बाद मत कर दे, ये शायद पहले कौमे तबाह बर्बाद हो गई वो खत्म हो गए, अल्लाह के रसूल का अल्लाह मेरी उम्मत को ऐसे ना कर अल्लाह, ठीक अल्लाह मेरी उम्मत के ऊपर किसी जालिम को मुसल्लत ना कर अल्लाह, ठीक नहीं करेंगे, तुम खुद आपस में लड़के जालिम को दावत हो गए तो जालिम आएगा। तो शायद कहते हैं यहूदियों को अल्लाह ने इसलिए रखा है कि मुसलमानों को मारे, अब सही है मारे मुसलमानों को, पूरे इतने 3% यहूद, तो यहूदियों की बात शरारत है, हम शायद कल भी इसी पर बोलेंगे यहूदी कौन है, यहूदियों की शरारतें क्या है, यहूदियों के किस्से कुरान में क्या है, यहूदी कहाँ रहते हैं, क्या करना चाहते हैं, फलस्तीन क्या है, इतना होता है फलस्तीन में, एक कई दिनों से इंडियन पेपर में एक जगह भी न्यूज नहीं, कहीं दूसरी जगह कुछ भी हो जाए इतनी बड़ी न्यूज आती थी, लेकिन दो दो हजार 3,000 मुसलमान जख्मी होते, 20-20, 30-30 को गोली से मारते हैं, फिर भी क्या अभी न्यूज पूरी न्यूज मिला यहूदी, तो यहूदी को रखा अल्लाह ताला ने मुसलमान को मारने के लिए, वो साहब ऐसे करते, तो हम चाहते हैं कि साहब और भी कुछ यहूदियों को मतलब बता दें ताकि हम यहूदी कौन है उनको समझे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जालिम कौम से सारे मुसलमानों को बचाए, अल्लाह ताला यहूदियों के अफाल को अपनाने से बचाए, उनके खसलतों को अपनाने से बचाए, अल्लाह ताला इतने बड़े दुश्मन कौम पर मुसल्लत ना करे, उससे पहले अल्लाह ताला हमको अपने पास बुला ले, अल्लाह ताला हमारे नमाज रोजों को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला जालिमों को नेस्त नाबूद करे, मजलूमों की मदद करे, अल्लाह ताला इस मुल्क की हिफाजत करे, इस मुल्क के कानून की हिफाजत फरमाए, जो लोग इस मुल्क को बिगाड़ना चाहते हैं, इसके कानून को बिगाड़ना चाहते हैं, अल्लाह ताला उनको सख्त से सख्त सजा दे, अल्लाह ताला उनको नेस्त नाबूद करे, अल्लाह ताला इस्लाम के आलम में रखे, इस्लाम के आलम में बुला ले।